नमस्कार, हमारे चैनल ऑप्टिमम हेल्थ एंड लाइफस्टाइल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये तो हम सभी जानते हैं कि शरीर को पोषण मिले इसके लिए जरूरी है कि हम समय पर खाएं पिएं। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि समय पर पौष्टिक भोजन कर लेने भर से ही आप स्वस्थ नहीं रह सकते। जी हाँ दोस्तों, खाना खाने के बाद भी हमें कुछ बातों का विशेष ख्याल रखना होता है ताकि हमारे शरीर को पूरा पोषण मिल सके। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी बातों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनका कि आपको खाना खाने के तुरंत बाद बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो परिणाम स्वरूप आपके शरीर को इसका बहुत ज्यादा भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो पहली चीज जो आपको तुरंत खाना खाने के बाद नहीं करनी है वो है कि आपको फल नहीं खाने हैं। खाना खाने के तुरंत बाद फल नहीं खाने चाहिए। खाने के बाद फल खाने से एसिडिटी बढ़ती है और शरीर में गैस की समस्या भी हो सकती है। हमेशा खाना खाने के 1 घंटा पहले या फिर खाना खाने के 1 से 2 घंटा के बाद ही फल खाएं। दूसरा काम आपको ये करना है कि खाना खाने के तुरंत बाद चाय नहीं पिएं। बहुत सारे घरों में ये बात प्रचलित है कि खाना खाने के बाद चाय पीने से ऑयली फूड जो है वो आसानी से पच जाता है और नींद भी नहीं आती है। ये बात पूरी तरह से गलत है दोस्तों। चाय और डाइजेशन का आपस में कोई संबंध नहीं है, बल्कि इसके उलट खाना खाने के बाद चाय पीने से शरीर में एसिडिटी बढ़ती है और शरीर खाना खाने से मिलने वाले पोषक तत्वों को भी नहीं सोख पाता। अगर आपको चाय पीने की आदत है खाना खाने के बाद, तो करीब 1 घंटे के बाद चाय पिएं और अपने शरीर में खाने को पचने को बढ़ाने के लिए खाना खाने के तुरंत के बाद 1 कप जितना गर्म पानी पीजिए। ऐसा करने से बहुत सारे क्लिनिकल स्टडीज में ये भी पाया गया है कि एक व्यक्ति का वेट लॉस भी होता है। तीसरा काम आपको खाना खाने के तुरंत बाद ये नहीं करना है कि आपको पानी नहीं पीना है। खाना खाने के ठीक बाद पानी बिल्कुल नहीं पीना चाहिए। आयुर्वेद में खाना खाने के बाद पानी पीना जहर के समान माना गया है। खाना खाने के बाद पानी पीने से हमारे शरीर का जो मेटाबॉलिज्म है वो स्लो हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा खाना अच्छी तरह से डाइजेस्ट नहीं हो पाता और इसकी वजह से परिणाम स्वरूप शरीर में गैस और एसिड बनना शुरू हो जाता है, जिससे कि एक व्यक्ति को ब्लोटिंग की समस्या का भी सामना करना पड़ सकता है। चौथा काम, हमें खाना खाने के तुरंत बाद ये नहीं करना चाहिए कि हमें सोना नहीं चाहिए। ज्यादातर लोगों को खाना खाने के बाद नींद आने लगती है, लेकिन खाने के तुरंत बाद सोने से शरीर में बहुत ज्यादा नुकसान होता है। खाने के तुरंत बाद सोने से डाइजेशन ठीक से नहीं हो पाता और जिसकी वजह से एक व्यक्ति का मोटापा बढ़ने लग जाता है। 5वीं चीज का हमें यह ध्यान रखना है कि खाना खाने के तुरंत बाद सिगरेट कभी नहीं पिए। कई लोगों में ये भ्रम है कि खाना खाने के बाद सिगरेट पीने से खाना डाइजेस्ट हो जाता है। वैसे तो सिगरेट कभी भी पीनी नहीं चाहिए, लेकिन खाना खाने के बाद तो बिल्कुल भी ना पिए। खाना खाने के बाद 1 सिगरेट का असर 10 सिगरेट के बराबर होता है और यही नहीं, और कैंसर का खतरा भी 50% बढ़ जाता है। छठा काम आपको ये करना है कि खाना खाने के तुरंत बाद वॉकिंग मत करिए। कई लोग, खासकर दफ्तर में काम करने वाले लोग, लंच के बाद वॉक करना पसंद करते हैं ताकि खाना डाइजेस्ट हो सके। पर दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ये एक गलत मान्यता है। खाना खाने के तुरंत बाद वॉक करने से हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाता है और परिणाम स्वरूप हमारा डाइजेशन कमजोर हो जाता है। इसीलिए खाना खाने के 10 से 15 मिनट के बाद ही हमेशा वॉकिंग करिए। तो दोस्तों, ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं जिनका कि एक व्यक्ति को खासकर ध्यान रखना चाहिए, जिससे कि उसके शरीर के ऊपर किसी भी तरीके का बुरा प्रभाव ना पड़े। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। बाकी अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस है तो कमेंट बॉक्स के जरिए आप उन्हें मुझसे पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो तो जरूर शेयर करें ताकि उन तक भी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें ताकि आप तक और भी ज्यादा इंटरेक्टिव एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आती रहें। तो अपनी सेहत का ध्यान रखिए। हम फिर मिलेंगे। टेक केयर। गुड बाय।